हाय, तो आज अपन समझते हैं वेंटिलेशन की अलग अलग सेटिंग्स। इसमें मैं स्पेसिफिकली इन्वेसिव के बारे में बताऊंगा कि किसी को इंटूबेट करने से लेकर एक्सटूबेट करने तक वेंटिलेटर के मोड की सेटिंग्स किस तरह से चेंज होती रहती है। जब सबसे पहले अपन किसी पेशेंट को देते हैं किसी सीरियस सिचुएशन में, तो सबसे पहले जो मोड अपन स्टार्ट करते हैं इंटूबेट करने के बाद, वो एसी मोड होता है। पास लो। ओके, जैसे कि देख रहे हो ये अभी एसी मोड पे है। एसी मोड में भी दो टाइप के होते हैं, एसी वीसी और एसी पीसी। एसी वीसी यानी वॉल्यूम कंट्रोल, तो इसके अंदर अपने पास एक स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है। जैसे कि अपने को पेशेंट को 400 का वॉल्यूम पास करना है तो वो 400 का वॉल्यूम है। एसी पीसी होता है तो उसके अंदर प्रेशर एक अमाउंट होता है, तो अपन फिक्स प्रेशर डिसाइड करके रख सकते हैं। अब बात है कि दोनों का डिफरेंस कहाँ पे आता है। एक तो वीसी मोड है, वो जनरली कोई भी अनकॉन्शियस पेशेंट है, सीएनएस का पेशेंट है, डिप्रेशन का पेशेंट, उन सबके अगर ब्रीदिंग बंद होती है तब ये यूज़ करते हैं। और अगर एसी पीसी जो मॉडल स्पेसिफिकली अपन एआरडीएस जैसे पेशेंट में यूज़ करते हैं, जिसके अंदर उसके एल्वियोली कोलैप्स होने के चांसेस अपने पास होते हैं। ठीक है, तो पहले तो अपन इसमें करते हैं। इसके बाद अपने को एक वेन करके चीज़ करनी होती है, जिसमें बेसिकली हम पेशेंट को धीरे धीरे एक्सट्रूबेट करने की तरफ ले जाते हैं। तो एक्सट्रूबेट करने के लिए एसी वीसी मोड के बाद जो अपन सेकंड मोड यूज़ करते हैं जनरली, वो आता है एसएएमवी। ठीक है, एसएएमवी के अंदर भी जैसे एसी वीसी में वीसी और पीसी था, ऐसे एसएएमवी में वीसी और पीसी होता है। एसएएमवी का फुल फॉर्म ही ऐसा है, सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन। दैट मीन्स के इसके अंदर अपने जैसे अगर वीसी मोड सिलेक्ट करते हैं तो इसके अंदर भी एक वॉल्यूम तो अपन स्पेसिफिक सिलेक्ट करते हैं, लेकिन इसमें जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो ब्रेथ करता है। अपन सपोज पेशेंट का एक 12 ब्रेथ अपन पहले से सिलेक्ट करके रख देते हैं। ठीक है, तो वो ये क्या करेगा, पर मिनट में पेशेंट को 12 ब्रेथ्स कंपलसरी देगा ही देगा। ठीक है, एक नॉर्मल इंसान की जो ब्रेथ रेट होती है वो 12 से 20 तक की होती है। अब अपन ने जब ब्रेथ रेट 12 सिलेक्ट कर दिया तो वो पेशेंट को 12 ब्रेथ तो मिनट में देगा ही। उसके अलावा अगर पेशेंट को एक्स्ट्रा ब्रेथ लेनी है तो वो खुद से ले सकता है। ठीक है, पर अपने पास एक मैंडेटरी ब्रेथ जो होनी चाहिए वो पेशेंट के पास जाएगी। ठीक है, फर्स्ट जो अपन करते हैं एसएएमवी। अब कोई पेशेंट अगर एसएएमवी के अंदर सक्सेसफुली ब्रेथ अच्छे से ले पाता है तो सेकेंड जो अपन यूज़ करते हैं वो होता है पीएसवी, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। इसके अंदर क्या होता है कि पेशेंट्स को ब्रेथ्स की जो इनिशिएट करना है वो खुद करना पड़ेगा। पहली ब्रेथ की जो शुरुआत है उसको खुद लेनी पड़ेगी। पर पीएसवी मोड क्या करेगा, लंग्स के अंदर एक स्पेसिफिक प्रेशर को बनाए रखेगा। ये एक सीपेप की तरह ही काम करता है, लेकिन थोड़ा उससे बेटर होता है। तो वो एक स्पेसिफिक अंदर प्रेशर बना के रखेगा और पेशेंट खुद से ब्रेथ इनिशिएट करेगा और खुद ब्रेथ लेगा। ठीक है, अब जो कोई पेशेंट पीएसवी के ऊपर भी अच्छे से काम कर जाता है तो फिर अपन उसको एक्सट्रूबेट करने से पहले जो करते हैं वो अपन उसको ट्रायल देते हैं, वेंटिलेटर को डिस्कनेक्ट कर देते हैं और देखते हैं कि पेशेंट खुद से ब्रेथ सब ले पा रहा है कि नहीं। ठीक है, आधा घंटे के लिए अपन चेक करने का, अगर वो आधा आधा घंटा खुद से ब्रेथ ले पा रहा है मतलब सब सही जा रहा है, तो फिर अपन उसको एक्सट्रूबेट कर सकते हैं।